में सारा बहुत सारे स्पेस है और यहाँ पे हम लोग खाने पीने का डाल सकते हैं। और यहाँ पे फ्रूट्स, वेजिटेबल्स और यहाँ पे चॉकलेट और यहाँ पे आइसक्रीम रख सकते हैं। और ये आइसक्रीम है जमाने का। अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा तो बेल आइकन को दबा दीजिएगा, लाइक कर दीजिएगा और सब्सक्राइब भूलिएगा नहीं। तो चलिए अगली वीडियो में मिलते हैं। बाय।